हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके लिए लेके आऊँ TH15 से लावा लून अटैक। तो वो दिखाऊंगा मैं आपको। आज हमारे एक बंदे ने किया है, ये हम पे अटैक हो रहा है पर ये हम नहीं देखेंगे। मैं आपको TH15 से लावा लून किया है मेरे दोस्त ने, तो वो दिखाता हूँ आपको आज। तो इसके अंदर ये देखो, मैक्स्ड TH15 बेस है। इसके अंदर लावा लून से इसको 100 करेंगे। ब्लिजर्ड यूज़ करेंगे। ब्लिम्प के अंदर सुपर विजर्ड्स का यूज़ करेंगे पहले, उसके बाद में आगे अटैक कंटिन्यू करेंगे हीरोज़ के साथ में, और लास्ट में बाद में लावा लून डिप्लॉय करेंगे। तो ये पहले ब्लिम्प को सेफ पहुंचाने के लिए लावा हॉर्न डाल दिया ताकि ब्लिम्प इजीली पहुंच जाए। रेज डाल दिया, इनविजिबिलिटी। तो ये बीच में टाउन हॉल लेना है, और मोस्टली जो टाउन हॉल के आसपास की जो भी बिल्डिंग्स होती हैं वो सभी आराम से आ जाती हैं। सुपर विजर्ड से बाद में हीरोज़ डिप्लॉय करके सीधा अटैक कंटिन्यू करना है। इसमें ये ज़रूरी है कि हीरोज़ अंदर जाएं ताकि ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हो सके। शुरू में हीरोज़ पे फोकस करना है पूरा, उसके बाद में आगे के अटैक में आप हीरोज़ को छोड़ के लावा लून पे फोकस कर सकते हो लास्ट में। और मोस्टली टाइम पहले हीरोज़ को देना है। ये साथ में साइमल्टेनियसली इस साइड से लावा लून चालू कर दिया क्योंकि ईगल को लेना ज़रूरी है। हीरोज़ के लिए हेड हंटर डिप्लॉय किए हैं पीछे से ताकि क्वीन को इजीली किल कर सकें। किंग इतनी दिक्कत देता नहीं है तो उसकी कोई दिक्कत नहीं होती, पर क्वीन को टेक डाउन करने के लिए वो ज़रूरी है। हेस्ट डालते रहना बीच बीच में ताकि बैलून्स इजीली जो बिल्डिंग्स चाहिए उस पर पहुँचते रहें। और देखो, क्वीन भी बची हुई है अभी तक, और ये वार्डन किंग भी बचा हुआ है। आरसी की भी एबिलिटी बची हुई है, तो ये इजीली हो गया है बेस। तो आप भी लावा लून ट्राई करना है तो ये ज़रूर ऐसे ट्राई करना। हेड हंटर भी बचा हुआ है, तो सारे हीरोज़ भी इजीली किल हो गए। हेड हंटर अभी तक बचा हुआ है। आरसी क्वीन की एबिलिटी भी बची हुई है, तो ये इजीली हो गया। तो आप भी सुपर विजर्ड्स ब्लिम्प के अंदर यूज़ करके लावा लून ज़रूर ट्राई करना। इसके अंदर स्टोरेज के लिए गोब्लिन्स लेके जाते हैं, और बाकी के सारे सुपर विजर्ड्स। 3 लावा हॉर्न्स हैं, 28 बैलून्स, और हीरोज़ तो चारों हैं ही। और हेड हंटर्स हीरोज़ के लिए, और क्लियरेंस के लिए बेबी ड्रैगन वगैरह, गोब्लिन वगैरह, ये तो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। एक और अटैक किया था, सेम यही स्ट्रेटजी। इसके अंदर बेस के अंदर वॉल्स मैक्स नहीं है, पर वैसे मोस्टली बेस मैक्स है। पर इसके अंदर आप देखना है कि यूनिट बचेगी, उस हिसाब से आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि इससे मैक्स बेस होगा, वो भी इजीली मिल जाएगा, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। वैसे भी एयर अटैक है तो वॉल्स का कोई ज़्यादा रोल नहीं है इसके अंदर। तो सबसे पहले टाउन हॉल ले लिया ब्लिजर्ड से, उसके बाद में हीरोज़ को डिप्लॉय कर दिया। हीरोज़ को ये ध्यान में रखना कि आगे पाथ बन जाए, हीरोज़ अंदर ही जाएं, इसलिए बेबी वगैरह आगे डाल के और पाथ बना सकते हो। क्वीन किंग दोनों अंदर चले जाएंगे तो मोस्टली बेस बाद में यही किया है। आगे बेस और बेबी ड्रैगन और बैलून डाल के क्लियरेंस कर दिया।
और वॉल ब्रेकर डाल दिया तो उसकी वजह से अंदर चली जाएगी क्वीन। अब तो ये स्वीपर मिल जाएगा, यहाँ से एयर डिफेंसेस मिल जाएंगे, तो काफ़ी डिस्ट्रक्शन मिल जाएगा अंदर डालने की वजह से। तो ये आप भी ध्यान रख लेना। क्वीन के प्रोटेक्शन के लिए जाइंट डाल दिए और एक साइड से बाद में बैलून्स, साइड से क्लियरेंस के लिए बैलून्स डाल रहे हैं ताकि क्वीन सीधी मेन यूनिट्स को ले जाए। ये देखो मोस्टली बेस हीरोज से ही ख़त्म कर दिया है और अभी तक क्वीन की एबिलिटी बची हुई है। ये देखो फ्रीज का कितने अच्छे से इस्तेमाल किया है, सब जगह हीरोज़ को बचाए रखा है। और अब लावा हुंट और अटैक कंटिन्यू कर दिया पूरा, तो ये ईजिली हो जाएगा। अब कुछ भी नहीं बचा है वैसे ही बेस में, तो हीरोज़ से ही मोस्टली बेस हीरोज़ से ही हो गया। तो ये तो एक तरीके से लावा लून का तो स्वैग ही कर दिया इसके अंदर। तो ये आप ज़रूर ट्राई करना, इजीली हो जाएगा। मैक्स बेस भी इस आर्मी से पिछले अटैक में आपको दिखाया ही था, क्योंकि इजीली आप कर सकते हो। ठीक है गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और अटैक कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।